साथियों, आज हमारे बीच गोरखपुर के प्रसिद्ध डॉक्टर ए.के. पांडे, जो फैमिली फिजिशियन हैं और बाल रोग विशेषज्ञ हैं। आज उससे स्वास्थ्य पर चर्चा होगी, जिसमें बच्चों को हो रही बीमारियों के विषय में बताया जाएगा। डॉक्टर साहब, आपको आजकल देखने को ये मिल रहा है कि छोटे बच्चों को खांसी, सांस फूलना की बीमारी ज़्यादा हो रही है। इससे बचने के लिए अभिभावक को क्या करनी चाहिए? जी, आज के समय के हिसाब से ये बहुत ही प्रासंगिक प्रश्न है, जिसमें कि अक्सर देखा जा रहा है कि बच्चों को खांसी, सांस फूलना, बुखार, इस तरह की बीमारियां हो रही हैं। इसको लेके अभिभावक परेशान भी हैं और उनको ये समझ में नहीं आता कि इसमें क्या करना चाहिए। दरअसल इसकी जो वजह है वो कई वजह है। ये बीमारियां कुछ ऐसी हैं जो मौसम के बदलने के साथ होती हैं। ये वायरल इन्फेक्शन की वजह से भी होता है, मौसम के तापमान के बदलाव से भी इसका प्रभाव है और वातावरण के प्रदूषण से भी इसका लेना देना है। तो ऐसे में अभिभावक को प्रदूषण से भी बच्चों को बचाना चाहिए, यानी छोटे बच्चों को खास तौर से धूल और धुआं युक्त वातावरण से परहेज करना चाहिए। गाँव में अगर देखा जाए तो जहाँ नए मकान बन रहे हैं या मकान में सीलन है, वो वातावरण बच्चों के लिए बड़ा हानिकारक है। ऐसे बच्चों में अक्सर सांस की बीमारी होती है। या जानवर जहाँ रहते हैं वहाँ धुआं किया जाता है, वो धुआं बच्चों को नुकसान करता है और एक कारण बन जाता है ऐसी बीमारियों के होने का। या कभी आप भीड़ भरी जगह पर जाते हैं, मेले में जाते हैं, बाजार में जाते हैं, तो बच्चे को लेके जाते हैं। फंक्शन में जाते हैं, छोटे बच्चों को लेके जाते हैं, बहुत सारे लोग वहाँ हैं, वहाँ किसी बच्चे को बीमारी है, तो उस वातावरण में जाने से भी परहेज करना चाहिए। तो अगर हम इसको बिंदुवार फिर से कहें तो हम ये कहेंगे कि धूल धुआं से परहेज करना चाहिए, भीड़ भरे इलाकों में बच्चों को लेके जाने से परहेज करना चाहिए। और जब मौसम बहुत ठंडा हो या बहुत गर्म हो या मौसम का परिवर्तन हो, उस समय खास तौर से इसका विशेष ध्यान रखा जाए। डॉक्टर साहब, क्या नेबुलाइजर का प्रयोग सभी बच्चों को किया जाना चाहिए या क्या कुछ खास परिस्थितियों में किया जाता है? नेबुलाइजर जो है एक यंत्र है जिससे हम कुछ दवाइयाँ होती हैं जिनको गैस के फॉर्म में, वेपर के फॉर्म में बच्चों को देते हैं या बड़ों को भी देते हैं। ये एक विधा है चिकित्सा की, बहुत ही अच्छी विधा है। निश्चित रूप से इसका उपयोग करने के लिए चिकित्सक को होशियार होना होगा, वो जानकार चिकित्सक हो, वो ये तय कर सके कि क्या स्थिति है और उसमें हमें किस दवा से नेबुलाइज करना है। क्योंकि नेबुलाइजेशन के लिए हम दो तरह की दवाओं का प्रयोग करते हैं। एक दवा होती है वो स्टेरॉयड होती है। आप जानते होंगे कि स्टेरॉयड जो है वो उसको दुधारी तलवार कहा जाता है कि अगर वो आवश्यक है तो देना ही देना है, फायदा करेगी, और अगर बिना आवश्यकता के आपने गलत जगह पे दे दिया स्टेरॉयड तो नुकसान करेगा। ये स्टेरॉयड के साइड इफेक्ट से बचने के लिए नेबुलाइजेशन के माध्यम से स्टेरॉयड का प्रयोग किया जाता है। तो हम अगर स्टेरॉयड देते हैं तो पहले हमें तय कर लेना है कि बच्चे की या बड़े की बीमारी में क्या वास्तव में स्टेरॉयड देना है, आवश्यक है। अगर देना है तो हम स्टेरॉयड से नेबुलाइज करेंगे। दूसरी तरह की जो दवा होती है उसको हम लोग ब्रांकोडायलेटर कहते हैं, जो सांस की नलियों को थोड़ा फैलाता है और सांस के लेने में मदद प्रदान करता है। ये हम तब देते हैं जब बच्चे की सांस फूल रही है या बहुत ज़्यादा सांस फूलने की वजह से खांसी आ रही है, तब देते हैं। तो ऐसी स्थिति में हमें प्रयोग करने वाले चिकित्सक को इसका ध्यान रखना चाहिए कि हमें नेबुलाइजेशन किस दवा से करना है, केवल ब्रांकोडायलेटर से करना है या स्टेरॉयड से करना है या दोनों दवाओं से करना है। अगर आपको केवल ब्रांकोडायलेटर से करना है तो उसकी डोज क्या होनी चाहिए, या स्टेरॉयड से करना है तो उसकी डोज क्या होनी चाहिए। तो प्रयोग करने वाले चिकित्सक को नेबुलाइजेशन में प्रयुक्त होने वाली औषधियों के बारे में, उसके सही प्रयोग के बारे में और उसकी मात्रा के बारे में ज्ञान होना चाहिए। कई बार ऐसी गलती होती है कि साधारण बीमारी है, उसमें नेबुलाइजेशन की जरूरत नहीं है और किसी ऐसे डॉक्टर ने स्टेरॉयड के साथ नेबुलाइजेशन कर दिया, तो स्टेरॉयड नुकसान भी कर सकता है। एक अंतिम सवाल डॉक्टर साहब, क्या इसी को अस्थमा या दमा कहते हैं या दमा इससे कुछ अलग है? इसके विषय में थोड़ा सा बताएं डॉक्टर। जी, ये जो मौसम के साथ होने वाली बीमारियां हैं, इसमें कई प्रकार की बीमारियां हैं। सबसे पहले जो सबसे साधारण और सबसे सुरक्षित है, जिसमें खतरा कम है, वो सामान्य कफ एंड कोल्ड, जिसको फ्लू भी कहते हैं, ये बीमारी है। इसमें तो मरीज को केवल खांसी जुकाम हुआ, एक आध हफ्ते में हल्की फुल्की दवा से, कई बार तो अपनी जो पारंपरिक दवा है, काढ़ा बनाने से, हल्दी युक्त सेवन करने से, इस तरह की चीज़ों से ठीक हो जाता है। या थोड़ा ज़्यादा हुआ तो हल्की फुल्की दवाओं से ठीक हो जाता है। ये सामान्य कफ एंड कोल्ड या फ्लू होता है। कभी कभी ये स्थिति ऐसी होती है कि इसके साथ बच्चे को हाई फीवर होता है। खांसी तो है लेकिन फीवर हाई है, बुखार बहुत तेज है।
तो आमतौर पर उस स्थिति में निमोनिया की संभावना ज़्यादा होती है। तो डॉक्टर इस बात को तय करता है कि ये सामान्य कफ एंड कोल्ड है, फ्लू जिसको हम कहते हैं, या निमोनिया है। या कभी कभी ऐसा होता है कि निमोनिया भी नहीं है, कफ एंड कोल्ड भी नहीं है, फेरेंजाइटिस है या टॉन्सिलाइटिस है। ये सब थोड़े थोड़े भिन्नता के साथ होते हैं। तो चिकित्सक जब मरीज की जांच करता है तो ये तय कर लेता है कि मरीज को कफ एंड कोल्ड है, फ्लू है, या निमोनिया है, या टॉन्सिलाइटिस है, या फेरेंजाइटिस है, और उसके आधार पर वो चिकित्सा में थोड़ा थोड़ा परिवर्तन करके उसका सही इलाज कर पाता है। जहाँ तक बात अस्थमा की है, जिसको लोग दमा कहते हैं, दमा जो है सांस फूलने की बीमारी होती है, और दमा हम हर सांस फूलने के मरीज को नहीं कहते हैं। तो जानना ये आवश्यक है कि दमा हम कब कहते हैं। दमा हम तब कहते हैं जब सांस फूलने की एक प्रवृत्ति हो किसी मरीज में, यानी मौसम का थोड़ा भी बदलाव मरीज न झेल पाए, 15 दिन में, 1 हफ्ते में, या 1 महीने में, या किसी मरीज को बहुत हल्का दमा होता है जब जो साल में 1-2 बार अटैक होता है सांस फूलने का, और उसमें केवल मरीज को सांस फूलता है, खांसी आती है, बुखार बहुत हल्का या नहीं के बराबर होता है। ऐसे मरीजों में ये निश्चित है कि साल में कम से कम 2-3 अटैक जरूर होता है, और सीवियर मरीजों में तो ज़्यादा अटैक होता है। कुछ ऐसे दमा के मरीज होते हैं जिसमें लगातार ये बना रहता है, यानी वो दवाओं पे ही चलते हैं। तो चिकित्सक जो होता है वो इस बात का निर्णय लेता है कि हम इस मरीज को दमा घोषित करें या न घोषित करें। तो हिस्ट्री के आधार पर मरीज को दमा घोषित किया जाता है। डॉक्टर साहब मेरे साथ आए, बहुत बहुत धन्यवाद और अच्छी जानकारी दी है। फिर अगले भाग में भी मिला जाएगा।